Welcome to Ufuk Kitchen. Make sure to subscribe and click the bell icon for all our latest updates. अरे रुक जाएं, आज हम बना रहे हैं ऐसा अचार गोश्त के खुशबू स्क्रीन से बाहर आ जाए। और हाँ गाइस, आज तो कमेंट ज़रूर आने चाहिए। हाँ भाई, इतनी मेहनत से हम अचार गोश्त बना रहे हैं तो कमेंट तो लाजमी तौर पे आने चाहिए इसके लिए। जी बिल्कुल मम्मी, आज तो आपने अचार गोश्त में ऐसा तड़का लगा देना है कि खुशबू ना नेबर्स तक चली जाए। अच्छा, अगर नेबर्स तक जाएगी तो हमें देना भी पड़ेगा नेबर्स को फिर तो। ऑब्वियसली देंगे, क्योंकि हम बनाई इतना अच्छा अचार गोश्त है। हाँ, लेकिन एक चीज़ है, इसमें एक सीक्रेट है, जो लास्ट तक वीडियो देखेंगे उनको ही पता चलेगा कि इसका मसाला क्या सीक्रेट वाला है। ओह हाँ, लेकिन मम्मी अगर इस सीक्रेट मसाले ने जल्दी एंट्री मार दी तो? नहीं, इतनी जल्दी नहीं हो सकता। अभी ये कि मैंने यहाँ पर जो है ना। अरे मम्मी, आप ये सब बताना छोड़ें, मेरा कैमरा है, क्या पता अगर मेरे कैमरे ने जल्दी सीक्रेट को सामने ला दिया तो? इससे बुरा भी कुछ नहीं है। और मैं ये कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारा व्लॉग बोर हो रहा है? नहीं, मेरे हिसाब से तो नहीं। मतलब अगर बोर हो भी रहा है तो हम माँ बेटी की मस्तियाँ और ये अचार गोश्त की रेसिपी, ये रियल किचन व्लॉग है। हाँ, ये बात तो सही बोली तुमने, ये रियल किचन व्लॉग है। एक तो तुम्हारी बातें इतनी है कि मेरा रेसिपी पे दिमाग नहीं जा रहा, आपकी बातों पे ज़रा ज़्यादा जा रहा है, तो ये मस्ती कुछ ज़्यादा ही है माशाल्लाह से। हाँ। तो आखिर में हुई इतनी अच्छी? ओह अच्छा, रियली? अच्छा, मैं ये अभी ये कि मुझे नहीं लग रहा अभी मुझे हंसी आ रही है गाइस, इतनी प्यारी प्यारी बातें बिना। ओह ये क्या हुआ? खुरमा कहाँ से आ गया? मैंने तो अचार कुछ बोला था, ये तो खुरमा आ गया यहाँ पे। अच्छा, मुझे लग रहा है कि ये मेहमान ने कुछ ज़्यादा ही जल्दी एंट्री नहीं दे दी हमारे। मैं तो कह ही रही थी। ओह, ये मेहमान ने जल्दी एंट्री आ गई है। और हमारे मेहमान मज़ेदार मसालेदार मेहमान गोश्त के अंदर जाके साथ ही जो रंग घोलता है, तो मैं ये समझती हूँ कि इससे ज़्यादा जायकेदार कोई चीज़ नहीं हो वाह सकती है। मम्मी, आप तो मेरी टीचर की तरह उर्दू बोल रही थी, फर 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 फर। हाँ, क्योंकि मैं खुद टीचर हूँ ना, इसलिए बोल रही हूँ। ओह अच्छा, हमारे मेहमान ने कुछ ज़्यादा जल्दी एंट्री नहीं कर दी, मज़ेदार मसालेदार मेहमान ने। हमें तो लास्ट तक लेकर जाना था इसको। मैंने तो बोला ही था, मेरा कैमरा जो इतना फास्ट है। हाँ, ये बात तो, आपका कैमरा कुछ ज़्यादा ही फास्ट है। मज़ेदार जो रेसिपी है वो इंग्रेडिएंट्स से ही आती है जो शान मसाले के हैं। वैसे ये स्पॉन्सर्स नहीं है, हम नॉर्मल रूटीन में अपने मसाले से बनाते हैं, लेकिन मैंने सोचा इस दफ़ा जो है शान मसाले को ट्राई करना चाहिए। और मेरे ख्याल से काफ़ी लोग बनाते होंगे। काफ़ी लोग बनाते होंगे। और मेरे हिसाब से जो अभी मम्मी आपने देखा कि कुछ नई न्यू गर्ल्स भी हैं, तो वो है ना, हाँ, ये तो है। करती हाँ, हैं, तो उनके लिए भी आसान है कि वो रेडीमेड चीज़ों को ले सकती हैं। हाँ बिल्कुल, ये बात है, ये तो कोई ऐसे कोई इशू नहीं है। और इससे जो है जायका भी काफ़ी बढ़ता है और काफ़ी मज़ेदार चीज़ें बनती हैं। अरे मम्मी, आपने बर्तन नहीं धोए थे क्या? नहीं, मैं ना ये रिपोर्ट आके धोएगा। मैं तो आज शेफ़ बनी हुई हूँ ना, इसलिए मैंने सोचा था कि मैं रिपोर्ट को बुलाऊंगी, वो बर्तन धो के जाएगा। अच्छा, क्योंकि आपकी मम्मी में ना कभी कभी शेफ़ की रूह आ जाती है, तो इसी वजह से जो है ना। अरे माशाल्लाह, खाना तो बड़ा ज़बरदस्त डिलीशियस, बहुत जल्दी रेडी नहीं हो गया हमारा खाना। मैं भी ये सोच रही हूँ, मैं दाल भी आ गई, अचार गोश्त, और फिर आपने जो पोटैटो किए थे, फ्राई करे थे मैंने कल पोटैटो, और माशाल्लाह से इसका जायका रियली गाइस बहुत टेस्टी था। कल बना था सालन, हमने रोटी के साथ खाया। हाँ बिल्कुल, हमने रोटी के साथ खाया था। और ये अचार भी कोई स्पॉन्सर नहीं है, लेकिन क्योंकि हम अचार रखते हैं इसके साथ, हमें अच्छा लगता है इसी वजह से। और अब मुझे तो अभी भी मेरे मुँह में पानी आ रहा है ये देख के। मुझे बहुत पानी आ रहा है, खाने का दिल कर रहा है। लेकिन हाँ गाइस, ये आप लोगों ने देख ली ना, अब इस वीडियो को आपने लाइक करना है, सब्सक्राइब करना और कमेंट ज़रूर करके जाना है। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।